तो हम बात कर रहे हैं गिलिंगटस की। तो गिलिंगटस सिरप जो बहुत ज़्यादा फेमस है एंटी कफ सिरप के तौर पर, तो उसकी एक्सप्लेनेशन की हम बात कर रहे हैं। तो इसके अंदर जो नहीं कि पाया जाता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, ठीक है, एक ये। दूसरे बात क्लोरफेनिनामिन मेलिएट, और इसको हम CPM कहते हैं, और गुआफेंसिन और अमोनियम क्लोराइड, इसके एक्सप्लेनेशन की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए, कोई भी एंटी कफ सिरप रहती है तो उसमें जो नहीं कि 4 टाइप के ड्रग आते हैं। एक फेरेंजियल डिमल्सन एक्सपेक्टोरेंट, या इसको म्यूकोकाइनेटिक्स कहते हैं, एंटीटसिव एंड एडजुवेंट एंटीटसिव। तो फेरेंजियल डिमल्सन जो है ना, आमतौर पर जो लॉजेंजेस और कफलेट वगैरह जो है ना इसके अंदर आते हैं। ये आमतौर पर जो नहीं कि हमारे जो थ्रोट्स रहते हैं तो उसको जो नहीं कि ये उसको जो नहीं कि उस पर कवरिंग जो नहीं कि करते हैं, ताकि जो नहीं कि इस पर जो इरिटेटिव सब्सटेंस लगा हुआ है तो उस पर जो नहीं मास्क हो जाए। ओके, उसके बाद में एक्सपेक्टोरेंट की हम बात करेंगे। तो एक्सपेक्टोरेंट को हम म्यूकोकाइनेटिक्स कहते हैं। म्यूकोकाइनेटिक्स ये म्यूकस को मोशन को कराएंगे, म्यूकस की मोशन कराएंगे। काइनेटिक्स मतलब होता है मोशन, तो म्यूकस की मोशन करवाएंगे। किस तरीके से मोशन करवाएंगे? बाय सिक्रेशन इन्हांसर एंड म्यूकोलाइटिक्स। सिक्रेशन इन्हांसर ये रहती है कि थिक जो रहता है म्यूकस जो थिक रहता है उसको जो नहीं क्या वो थिन कर देता है। ओके, म्यूकोलाइटिक्स ऐसा रहता है कि म्यूकोलाइटिक्स जो है ना, जो म्यूकस रहता है तो म्यूकस बड़ा जो म्यूकस रहता है उसको जो नहीं कि छोटे छोटे जो नहीं कि उसके ग्लोब्यूल्स बना देता है, ताकि ये आसानी से एक्सपेक्ट आउट हो जाए और इसकी मोशन हो जाए। तो ये फेरेंजियल डिमल्सन एक्सपेक्टोरेंट एंटीटसिव के अंदर ये था, ये कफ सेंटर को रिप्रेजेंट कर। जो थ्रोट रहता है, थ्रोट में जो मैकेनिकल रिसेप्टर और केमिकल रिसेप्टर जो रहते हैं, तो उस पर इरिटेटिव सब्सटेंस जो लग जाता है, तो उसको जो है नहीं कि उसकी वजह से ब्रेन में जो नहीं मैसेज जाता है, जो MO पर और मेडुला ऑब्लोंगाटा और पॉन्स में मैसेज जाता है, और उसकी वजह से जो नहीं कि थ्रोट आता है। ओके, उसकी वजह से थ्रोट आता है, तो ये उसको जो नहीं कि ये सिग्नल जाने नहीं देता। तो ये भी 3 टाइप के रहते हैं, ओपियोइड्स, नॉन ओपियोइड्स और एंटीहिस्टामिन। ओके, 3 टाइप के रहते हैं। एडजुवेंट एंटीटसिव के अंदर ऐसा रहता है कि ये जो थ्रोट रहता है तो उसके अंदर जो नहीं ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन जो हो जाता है, तो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन से ब्रोंको डायलेशन करवाएंगा। ओके, तो हम इसकी बात कर रहे हैं, तो इसमें होगा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन जो है ना, ये नॉन ओपियोइड एंटीटसिव। ओके, नॉन ओपियोइड एंटीटसिव है, ताकि जो नहीं कि सिग्नल को जाने ही नहीं देगा। उसके बाद में CPM क्लोरफेनिनामिन मेलिएट की बात करेंगे। तो ये जो नहीं कि एंटीटसिव है, ये एंटीहिस्टामिन है। एंटीटसिव में एंटीहिस्टामिन है। ये जो है नहीं कि सर्दी की वजह से जो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाएगा, तो उसके ब्रोंको डायलेशन भी करवाएगा, और एंटीटसिव रहेगा जो सिग्नल को जाने नहीं देगा। उसके बाद में गुआफेंसिन एंड अमोनियम क्लोराइड की बात करेंगे। तो ये जो है कि एक्सपेक्टोरेंट रहेगा, जो कि जो है कि थिक म्यूकस को थिन म्यूकस बनेगा। ओके, थैंक यू।